शीशी माऊ। कैसे बोलती है? माऊ की तरह बोल के दिखाओ। माऊ। कैसे बोलती है? माऊ। कैसे बोलती है माऊ? वहाँ देख के बोलो शीशे में। कैसे बोलती है माऊ? इतनी प्यारी माऊ होती है, इतनी क्यूट। कैसे बोलती है? वाह। कैसे बोलती है? और इब्राहिम बाल कैसे हिलाता है? ओह, जोर से हिलाओ, जोर से हिला के दिखाओ बाल। इसको मम्मा को दो, मम्मा को दो। आपने पानी बहुत सारा पी लिया, तो बाल हिला के दिखाओ। ओह वाओ, ओह वाओ। माऊ कैसे बोलती है?